तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल मैकेनिकल सर्च। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको पुराने प्लायर्स को फिर से नए जैसे करके दिखाने वाला हूं। यानी कि दोस्तों आज की वीडियो में आपको ख़राब हो चुके प्लायर्स का रिपेयर करके दिखाने वाला हूं जुगाड़वा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप बॉलीवुड सॉन्ग की तर्ज पर बनाए गए काट छाट कर कॉमेडी सॉन्ग का आनंद लेना चाहते हैं तो आप हमें खबरी ऐप पर फनी स्टार चैनल को फॉलो कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्लायर को, जो कि पुराना प्लायर्स है, पहले से पड़ा हुआ था घर में, जो कि ख़राब हो चुका था। जो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका जो डिफरेंस है वह बहुत ज़्यादा है और इसका जो कटर दिख रहा है दोस्तों वो भी, इसका जो डिफरेंस है वह बहुत ज़्यादा है। और ये आप देख सकते हैं दोस्तों इसका हालत कैसा है। तो दोस्तों आप सबसे पहले हम इसका जो ऊपर लगा हुआ है उसको निकालेंगे। तो दोस्तों हम निकालने के लिए इसे आग पर जलाएंगे। इसका जो प्लास्टिक लगा हुआ है उसे निकालने के लिए, तो दोस्तों हम यहाँ पर इसका जो प्लास्टिक है कवर है उसे निकालने के लिए आग पर जला दिए हैं। उसके बाद दोस्तों आपको दिखाते हैं कि क्या करना है आगे उसको। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसका जो कवर है उसे निकालने के लिए आग से जला कर उसका कवर को निकाल लिए हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको उसका जो कवर है पुराने वाले उसे निकाल लेना है। निकाल लेने के बाद दोस्तों हम आगे क्या करेंगे, तो दोस्तों इसे हम आग पर गर्म करेंगे और गर्म करने के बाद दोस्तों हम इसे हथौड़ी की सहायता से इसका जो सेंटर में जो कील लगा हुआ है, जो कि ढीला हो चुका है, घिस चुका है, जिस कारण से हमारा प्लायर्स अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, पुराना पड़ा हुआ था। तो दोस्तों इसको ठीक करने के लिए हमें इसका जो सेंटर में जो कील है उसे हथौड़ी की सहायता से पीट कर उसे ठीक करेंगे। तो दोस्तों हम अपने प्लायर को आग पर गर्म कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों हम हथौड़ी की सहायता से उसका जो सेंटर में जो कील है उसको ठोक कर हम एग्जैक्ट करेंगे और हमारा प्लायर का रिपेयर करेंगे सबसे पहले। तो दोस्तों हमें नीचे रखने के लिए इस तरह का हमने बाट का उपयोग किया है, जिसके ऊपर दोस्तों हम अपने प्लायर्स पुराने प्लायर्स को रखेंगे और हथौड़ी की सहायता से इसे सेट कर देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह से आपको उसका जो सेंटर में जो कील रहता है उसे अच्छे से एग्जैक्ट कर देना है, यहाँ पर सेट कर देना है, ताकि ये जो हमारा प्लायर्स ऊपर नीचे हिल रहा था वह नहीं हिलेगा। उसके बाद दोस्तों इसका जो कटर है दोस्तों उसको भी हम इस तरह का जो रॉड है उसकी सहायता से हम इस तरह से ठोक कर उसको धार करेंगे और हमारा प्लायर्स फिर से वर्क करने लग जाएगा। तो दोस्तों हमने इसका जो काम था वह कर दिया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये पहले जैसा हील डुल नहीं रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो कटर है वो भी पहले से ज़्यादा जो डिफरेंस था वह अभी नहीं है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ हिलाने पर हिल नहीं रहा है, तो पहले इसका डिफरेंस ज़्यादा था दोस्तों। तो इस तरह से हमने इसे गर्म करके और हथौड़ी की सहायता से इसे सेट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों हम इसे रफ पेपर की सहायता से इसे घिसेंगे। उससे पहले दोस्तों हम इसका जो पकड़ने का जो अंदर का जो इसका जो जगह है उसको हम फाइल की सहायता से घिस कर उसको धार करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो कटर है वो पहले से ठीक हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हम फाइल की सहायता से इसका जो पकड़ है, जो नीचे का जो रफ वाले जगह है दोस्तों, उसको हम फाइल की सहायता से घिस कर अच्छे से उसका भी रिपेयर करेंगे इस तरह से। तो दोस्तों इसको घिसने के बाद हम इसका जो कटर है दोस्तों उसे भी हम धार लगाएंगे इस तरह से ऊपर और नीचे, ताकि हम जब इसमें वायर काटने का उपयोग करें तो हमारा जो प्लायर है अच्छे से वर्क करने लग जाए। तो दोस्तों इस तरह से हमें इसके सभी भाग को हम रफ पेपर की सहायता से अच्छे से घिस लेंगे और घिस कर आपको दिखाते हैं, अच्छे से क्लीन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इस प्लायर को अच्छे से रफ पेपर की सहायता से क्लीन कर लिया है। तो दोस्तों आपको इस तरह से अपने प्लायर्स का रिपेयर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इसका जो हैंडल है उसके लिए हमें एक जुगाड़ लगाना होगा दोस्तों। तो उसके लिए दोस्तों हम इस तरह का जो लेवल पाइप आता है दोस्तों उसको हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो दोस्तों हम इस लेवल पाइप को दो बराबर भागों में इस तरह से बांट देंगे और बांट लेने के बाद दोस्तों उसके बाद हम जो पाइप है उसके एक साइड को हम कैंची की सहायता से काटेंगे और लास्ट में दोस्तों हम आधे इंच तक हम छोड़ेंगे, ताकि हम उसको जो प्लायर का जो पैर है वहाँ पर हम लगाएंगे। इसी तरह से दोस्तों हमने दूसरा वाला जो पाइप है उसे भी इस तरह से काट लिए हैं। उसके बाद दोस्तों हमें आधा इंच वाले पाइप का ज़रूरत पड़ेगा इस तरह का, जिसे हम दो भागों में बांटेंगे और इसे जो पतला वाला पाइप लगाने के बाद दोस्तों ऊपर में हम इसे लगाएंगे और हमारा जो प्लायर है उसका हैंडल तैयार हो जाएगा, जो कि करेंट प्रूफ रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों हमने पहले जो पतला वाला लेवल पाइप है उसे इस तरह से सेट कर दिया है। अब इसके ऊपर में दोस्तों हम जो बड़ा वाला हाफ इंच का
पाइप लिया है दोस्तों हमने जो रबड़ का, उसे हम लगाएंगे इस तरह से धकेलते हुए दोस्तों हमने लास्ट तक लगाएंगे इस पाइप को, और हमारा प्लायर का हैंडल तैयार हो जाएगा एक साइड का। इसी तरह से दोस्तों हमें दूसरे वाले छोर पर भी पहले पतला वाला पाइप को लगाना है इस तरह से। उसके बाद दोस्तों हम इसके ऊपर जो 1/2 इंच का पाइप है उसको हम लगाएंगे और हमारा प्लायर्स का हैंडल तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों हमने पतला वाला पाइप को लगा लिया है। उसके बाद दोस्तों जो मोटा वाला पाइप है 1/2 इंच का, उसे भी पहले वाले की तरह यहाँ पर सेट कर देंगे। तो दोस्तों आपको इस पुराने प्लायर्स का जुगाड़ फुल रिपेयर कर लेना है। चलिए दोस्तों हम आपको वायर काट कर दिखाते हैं कि यह वर्क कर रहा है कि नहीं। तो दोस्तों हमने इस तरह का वायर लिया है कॉपर का, जिसे हम आपको काट कर दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह बड़ी आसानी से वायर कट रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आपको अपने प्लायर्स का जुगाड़ फुल रिपेयर कर लेना है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।